ओके। आप सर अपना पूरा परिचय बताइए। जी, मेरा नाम संदीप राय है। मैं कुशीनगर जनपद विकास खंड सदरी ग्राम मठिया बोगरिया का निवासी हूँ और लोकसभा शासक के लिए दावेदारी हमने किया है टिकट के लिए कांग्रेस में। जी, तो क्या कांग्रेस से कुछ आश्वासन मिला है पार्टी दफ्तर से कि आपको टिकट कंफर्म हो? नहीं, हमने लखनऊ बातचीत किया है, पूर्व कैबिनेट मंत्री राज बहादुर जी से, प्रदेश अध्यक्ष जी से हमने मिला है और हमने जो है लेटर भी दिल्ली और लखनऊ भेजा है, दोनों जिला अध्यक्षों को भेजा है और सभी विधानसभा के कार्यकर्ताओं से मिला है हमने। क्या आश्वासन दिया उन्होंने? सर ये जानने को मिला है हमें कि जब भी अगर किसी कास्ट को टिकट दिया गया है तो वह सीट लेकर के दिल्ली लोग नहीं पहुंचे हैं। इस पर क्या कहना चाहेंगे? आज तो हम ये कहना चाहेंगे कि ये रिकॉर्ड हमारे पास है और रिकॉर्ड शासन में भी होगा कि रामायण राय और बाबू तेजा सिंह जी को जय बार टिकट दिया गया है, 100 बार उन लोगों ने जीत के पार्टी का सम्मान बचाया है। अदर बिरादरियों को जब जब टिकट देवरिया से मिला है, कभी हमने देखा नहीं है कि यहाँ से कोई MP चुन के देवरिया से दिल्ली गया है। जब भी भूमिहार को टिकट मिला है वह सीट क्लियर फाइनल निकल के गया यहाँ से। जी, तो उस पर क्या कहना चाहेंगे? हम ये कहना चाहेंगे कि अगर हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी, पूर्वांचल प्रभारी प्रियंका जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी, अगर उनका विचार मत हमारे प्रति सहयोग अच्छा रहेगा, अगर वो हमें पसंद करते हैं, पार्टी हमें पसंद करती है, तो अगर वो हमें टिकट देंगे तो हम उन्हें आश्वासित करते हैं, वचन देते हैं कि हम ये सीट जीत के लेकर दिल्ली आएंगे।